क्या मुझे नरक भेजने से पहले सिर्फ 10 मिनट के लिए स्वर्ग का दरवाजा खोल सकते हैं? दरवाजा तो खोल देंगे पर तुम अंदर नहीं जा सकते। हाँ चलेगा, मुझे बस बाहर से देखना है। ठीक है, ये तुम्हारी आखिरी इच्छा हम पूरी करते हैं। आसमां का रास्ता देखो खुल गया, खो गया था जो सितारा मिल गया।